औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम, अपने चैनल कमाल हिकमत की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। हमारा जो आज का मौजू है, हमारा जो आज का टॉपिक है, ये खमीरा बिनक्शा के ऊपर है। खमीरा बिनक्शा जो है ये मैदे की जलन को ठीक करता है और इसके अलावा नज़ला ज़ुकाम, गर्मी की वजह से जो खांसी होती है उसके ऊपर मुफीद है। इसके अलावा ये दिमाग को ताकत देता है, तहरीक देकर सालें जो रतूबात है वो पैदा करता है, कब्ज़ को दूर करता है, सोजिश जो होती है गले की और गले की नालियों की उसके लिए मुफीद तरीन दवा है ये, और बेहतरीन किस्म का ये मुरक्कब है जो अमराज सीना के लिए इंतहाई मुफीद व मुजरब रिजल्ट का हामिल है। इसके अंदर जो अज़ा शामिल है उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें। आते हैं अपने नुस्खे की तरफ। तो इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा शामिल है उनमें है गुले बिनक्शा 100 ग्राम और पानी 1 किलो। आपने करना इस तरह है कि गुले बिनक्शा को पानी में भिगो देना है और इसको आपने कम से कम 6 घंटे के लिए भीगा रहने देना है। उसके बाद आपने इसका जोशांदा तैयार करना है, उबालना है इसको, और जब पानी आपका आधा रह जाए तो आपने उतार लेना है और ठंडा होने के करीब हो तो आपने इस पानी में को निचोड़ लेना है कपड़े की मदद से। आप इस पानी को आपने पानी के अंदर आपने चीनी शामिल करनी है 1 किलो। 1 किलो आपने चीनी शामिल करनी है और इसको आपने शरबत की तरह गाढ़ा कवाम बनाना है, शरबत से गाढ़ा कवाम बनाना है। जब शरबत से ज़्यादा गाढ़ा कवाम आपका बन जाए तो आपने उतार लेना है और इसको आपने अच्छी तरह घोटना है। ठीक है जी, अच्छी तरह घोटेंगे और आपने इतना घोटना है कि इसका जो रंग है वो सफ़ेदी मैल हो जाए। तो आपका जो खमीरा बिनक्शा है वो तैयार हो गया है। अब इसका जो तरीकाकार है वो ये है कि दिन में आप 2 से 3 बार इसको आप ले सकते हैं। 1-1 चम्मच इसकी मिकदार खुराक है और आपने लेना है अरके गाजुबान की मदद से है। अरके गाजुबान आप किसी भी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं, हमदर्द का, शेजमल किसी का भी ले लें, और 1 कप अरके गाजुबान हो उसके साथ आप 1 चम्मच इस खमीरे की जो है वो लेंगे दिन में 3 दफ़ा, सुबह दोपहर शाम की मदद हिसाब से। तो ये बेहतरीन किस्म का मुरक्कब, जैसा कि आपको बता दिया कि अमराज सीना के लिए, अमराज चेस्ट के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए बेहतरीन दवा है जो सीने को बलगम से खारिज करती है, गले के अंदर जो खराश पैदा होती है, जो रेशा जम जाता है उसको ये निकालती है, और गले का बैठ जाना में मुफीद दवा है। इस नुस्खे को बनाएं, इस्तेमाल करें और अपने फीडबैक से हमें लाजमी आगाह करें। एक बार फिर आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें। हाजिर होंगे इंशाअल्लाह ताला इसी तरह के मुफीद व मुजरब वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।